नमस्कार साथियों, मैं एडवोकेट शुभम कुमार सहलू। बहुत सारे स्टूडेंट्स लगातार मेरे कुछ जो नीचे वीडियो है उन पर कमेंट कर रहे हैं कि सर अभी जो टाइपिंग टेस्ट हुआ इसमें हमारे साथ में ये प्रॉब्लम हुई, सॉफ्टवेयर में ये खामियां थी। इस तरह से बहुत सारे वीडियो आए, अभी मैं देख रहा था। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हाईकोर्ट एलडीसी से संबंधित अभी तक मैंने आप लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन दी है वो बिल्कुल ऑथेंटिक दी है। सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि एग्जाम डेट इस तक हो सकती है। उसके बाद में मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई आप लोगों का जो रिजल्ट है मई में आ सकता है, मई के प्रथम सप्ताह में। उसके बाद में जब आप लोगों का रिजल्ट आया तो ओबीसी वालों में और जनरल में जो गैप आया, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था फर्स्ट वीडियो में कि मामला चैलेंजेबल नहीं है। लेकिन बाद में जब मैंने आप लोगों से एक वीडियो डाला था और उसमें एविडेंस मांगे थे कि भाई ये किस तरह से गलत है, तो किसी ने आरएस वाला मैटर बताया था, किसी ने पटवारी वाला मैटर बताया, किसी ने डिपार्टमेंटल ऑफ राजस्थान का एक नियम भेजा था। उसके बाद में मैंने आप लोगों को बताया था कि मामला चैलेंजेबल है, चैलेंज किया जा सकता है। और जब चैलेंज किया गया कोर्ट में तो इसका फायदा भी जिन्होंने पिटीशन लगाई थी उन लोगों को मिला। हालांकि मिलना सबको चाहिए था, लेकिन मिला उन्हीं को जिन्होंने पिटीशन लगाई थी। खैर, अब वो लग चुकी पिटीशन और उन लोगों को फायदा मिल भी गया। विषय आज का ये है, अभी 26 से लेकर के 29 तक टाइपिंग टेस्ट हुआ। इस टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारी जो स्टूडेंट्स बता रहे हैं, जैसे एक ने अभी मेरे वीडियो पे कमेंट किया था नीचे वाले वीडियो में कि सर मेरे टाइपिंग टेस्ट में जो सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम थी। एक ने लिखा कि जब मैं एफिशिएंसी टेस्ट दे रहा था तो कंप्यूटर बार बार में बंद हो रहा था, क्लोज हो रहा था। ऐसे ही एक और स्टूडेंट है, मैं उसका कमेंट पढ़ रहा था, शायद बाड़मेर से है, वो जालोर से है। वो मेरे वीडियो पे लिख रहा था कि सर जब मैं एग्जाम दे रहा था तो उसमें कीबोर्ड में कुछ मिस्टेक्स थी। तो इस तरह के तमाम विद्यार्थियों ने बहुत सारे कमेंट किए इस टाइप के। तो मैं आप लोगों से, सभी स्टूडेंट से जो टेस्ट दे करके आए हैं उनसे जानना चाहता हूं कि ऐसी कौन कौन सी प्रॉब्लम्स को आपको फेस करना पड़ा जो वहां पे आपके साथ में मौजूदा हॉल में हुई टाइपिंग टेस्ट के दौरान। जो भी आप लोगों के साथ में प्रॉब्लम्स हुई वो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा कि किसी के साथ में कंप्यूटर की प्रॉब्लम आ रही हो, किसी के साथ में कीबोर्ड की प्रॉब्लम आ रही हो, सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम आ रही हो, एफिशिएंसी टेस्ट में क्या प्रॉब्लम आ रही है। ये आप लोग जरूर से कमेंट कीजिएगा जो भी कंप्यूटर टेस्ट, एफिशिएंसी टेस्ट दे करके आए हैं। साथ में ही जिन भी विद्यार्थियों का रिटन टेस्ट अच्छा हुआ है और एफिशिएंसी भी अच्छा हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे से ये भी डिमांड कर रहे हैं कि सर फाइनल कट ऑफ क्या जाएगी। मैं इसके बारे में भी नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। धन्यवाद। अभी फिलहाल आप लोग जरूर से कमेंट कीजिएगा कि क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी, ये 3 दिन जो टेस्ट हुए उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा आप लोगों को। जरूर कमेंट कीजिएगा।